अफ्रीका के गम्बिया में 66 बच्चों के मौत के बाद WHO ने इंडिया के मैदान फार्मास्यूटिकल लिमिटेड के 4 कफ सिरप पे प्रतिबंध लगा दिया है। ये कफ सिरप्स हैं प्रोमेथाजाइन ओरल सोल्यूशन, कोपेक्सामलिन बेबी कफ सिरप, मेकफ बेबी कफ सिरप और मेगारिप एंड कोल्ड सिरप। WHO ने मौत का कारण बताया कि इन कफ सिरप्स में हाई अमाउंट में डाई एथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल प्रेजेंट है। इन केमिकल से बच्चों में एब्डोमिनल पेन, वोमिटिंग, चेंज इन मेंटल स्टेबिलिटी और किडनी डैमेज होता है और ये बच्चों के लिए डेंजरस और पॉइजनस होते हैं, जिसके कारण मौत भी हो सकती है। इसीलिए WHO ने इन कफ सिरप्स के मैन्युफैक्चरिंग और मार्केटिंग पर प्रतिबंध लगाने के लिए बोला है।